असलकम आज अक्टूबर की उन्नीस तारीख है मैं इस वक्त अपने पड़ोसी के गार्डन में हूँ जहाँ नाशपाती के एक पौधे पे मैंने कुछ पैमंद लगाए थे उनमें से एक पैमंद मेरी गलती की वजह से टूट गया था उसकी जगह मैंने ये पैमंद लगाया था एक काफ़ी लंबी शाख का मैंने इंतहाब किया था और उसकी वजह ये थी मैं नहीं चाहता था कि अगर कोई छोटा पैमांद लगाऊँ तो ये दूसरे पैमद की नस्बत पीछे रह जाए तो इसलिए मुझे लंबी शाख का इस्तेमाल करना पड़ा जिसमें मैंने किचन फाइल का इस्तेमाल किया था और यहाँ से लेके यहाँ तक का सारा पैबंद मैंने उसके गिरद मैंने किचन फाइल उसे कवर कर दिया था उस वक़्त यहाँ काफ़ी गर्मी थी तो मेरा ख्याल था कि इतना लंबा जो पैबंद है वो कहीं सूख ही ना जाए तो इसलिए मेरा ख्याल था कि मैं इसे गर्मी की शिद्दत से भी बचाऊं और पैबंद कामयाब भी रहे तो ये है शाह का भलाई हिस्सा जिस पे मैंने ये दो पत्ते छोटे छोटे रहने दिए थे जो कि अभी तक सब्ज़ हैं जब मैंने ये किचन फाइल उतारी थी तो उस वक़्त मुझे ऐसा महसूस हुआ कि जैसे इस पे कुछ सलबटें सी पड़ चुकी हैं वो सलबटें खुद खुद काफ़ी हद हाँ तक दूर हो चुकी हैं अभी देखने से महसूस हो रहा है कि ये काफ़ी बेहतर है जुरियां सी नजर आती थी वो भी गायब हो चुकी हैं मैं काफ़ी खुशी महसूस कर रहा हूं कि कम से कम ये ये जो पैवन है ये ना सिर्फ कामयाब है बल्कि यह पीछे भी नहीं रहेगा इसका साइज़ भी दूसरी शाहू के बराबर ही रहेगा वरना मेरा ख्याल था कि अगर मैं कोई छोटा पैबंद लगाता तो उसके कामयाब होने तक ये दूसरी शाह ये काफ़ी आगे चली जाती है और वो पीछे रह जाता और अभी मैं इस तरह के दूसरी तरफ आपको लिए चलता हूँ जहाँ एक और चीज़ मैंने नोट की है और अगर आप इस तरह को ग़ौर से देखें ये नज़र आता है कि यहाँ से ले कर यहाँ और ये ये हिस्सा जो है ये सारे का सारा ये खुशक हो चुका है इसमें ज़िंदगी के कोई आसार नहीं अभी ये मुझे पता नहीं कि ये पैमांद कामयाब ना होने की वजह से हुआ है या यहाँ पे जिंदगी के आसार ना होने की वजह से पैमद कामयाब नहीं हो सके जो कुछ भी वजह थी अभी ये साफ़ नज़र आ रहा है कि तने का ये हिस्सा बिल्कुल मुर्दा हो चुका है आप बहुत कम आपके नोटिस में कोई ऐसी चीज़ आई हो मैंने इससे पहले भी गालबन ऐसा ही एक और दरख्त पे भी देखा था तो वो मेरे भाई के बगीचे में प्लम का एक दरख्त था जिसके तने के ऊपर एक तरफ मैंने एक पैमंद लगाया और दूसरी तरफ दूसरा तो एक पैमंद कामयाब हो गया था लेकिन दूसरा कामयाब नहीं हुआ तो दूसरे वाले का जो हिस्सा है नीचे वाला वो शाह का पूरे का पूरा आ, खुश्क हो गया और शाह का वो हिस्सा जहाँ पैमंद कामयाब हुआ था आ, वो ज़िंदगी से भरपूर वो सब्ज़ है छिलका भी तना भी और पैबंद भी कामयाब है लेकिन दूसरी तरफ़ जहाँ पैमंद कामयाब नहीं हुआ था वो आहिस्ता आहिस्ता सूख गया और उसमें दोबारा ज़िंदगी नहीं आ सकी अगर आपको मेरा काम पसंद आए तो आप अपने दोस्त अहबाब और रिश्तेदारों के साथ शेयर करें मेरा वजूद इस वसी दुनिया में एक छोटे से छोटे नुक्ते से भी कई मिलियन छोटा है अगर आप एक दफ़ा मुझे गुम कर दें तो फिर शायद आपके लिए मुझे ढूंढ निकालना मुश्किल हो जाए तो क्यों ना इससे बचने के लिए आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें तो आपके लिए मुझ तक रसाई आसान होगी शुक्रिया